मैंने इसको चेक किया है, ये इसके मैकेनिकल गियर की आवाज़ लग रही है। हम इसको गियर को नीचे से चेक करेंगे। जो कि हमें नज़र आ रहा है कि इसके गियर में से पानी की लीकेज भी है और गियर इसका ख़राब है। और जो इसके डैम्पर हैं वो भी ख़राब हैं, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा वाइब्रेट भी करती है स्पिन पे। तो मशीन को ओपन करेंगे।